हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताऊंगा। अगर आपको ब्रोंकाइटिस या लंग्स में इन्फेक्शन रहता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन है, खांसी, ज़ुकाम, नज़ला, इसकी जो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। आप ये मेरा वीडियो पूरा देखें और अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे जो भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचता रहे। और अगर आपको कोई हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर उसका मैसेज करके उसका सॉल्यूशन पूछ सकते। तो मैं डॉक्टर अशफाक, मैं आप सबका अपने चैनल में बहुत बहुत वेलकम करता हूँ। दोस्तों, ये जो होम्योपैथिक मेडिसिन है ये ब्रोंकाइटिस की सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। अगर आपको क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस है, एक्यूट ब्रोंकाइटिस है, आपको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, आपके लंग्स में या रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जो है कफ जमा रहता है और कोशिश करने पर भी अगर ये कफ नहीं निकलता तो ये होम्योपैथिक मेडिसिन अगर आप लेंगे तो ये आपके कफ को पतला करके बड़ी आसानी से आपके लंग्स में से बाहर निकाल देगी। दोस्तों, इस होम्योपैथिक मेडिसिन का नाम है जस्टिसिया एदा टोडा। जस्टिसिया एदा टोडा नाम से होम्योपैथिक मेडिसिन आती है और इसका मदर टिंचर आपको लेना है। और ये मदर टिंचर जो है बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। सांस से रिलेटेड प्रॉब्लम, लंग्स से या रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो इससे ज़्यादा इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन कोई और दूसरी नहीं है। टीबी की प्रॉब्लम है या आपके जो लंग्स हैं उसमें इन्फेक्शन है, आपको बुखार बना रहता है, तो ये होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें बहुत ही अच्छा रोल जो है प्ले करती है। अगर आपको बार बार नज़ला ज़ुकाम रहता है, खांसी रहती है, सांस लेने में परेशानी होती है, आपका सांस फूलता है और आपको जो है खांसी बनी रहती है, तो ये जो होम्योपैथिक मेडिसिन है जस्टिसिया एडा टोडा, ये बहुत ही इन सिम्टम्स में बहुत ही इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। अस्थमा में अगर आपका दम घुटने लगे, सांस लेने में परेशानी हो, तो भी ये होम्योपैथिक मेडिसिन जो है बहुत ही इफ़ेक्टिव है, इसका बहुत ही अच्छा रोल है। ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, हल्का बुखार बना रहना, काली खांसी, वूपिंग कफ जिसको कहते हैं, उसमें भी ये जो होम्योपैथिक मेडिसिन है बहुत ही इफ़ेक्टिव है। मतलब अगर आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, जो आपको सांस, लंग्स या जो हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उसमें अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी इन्फेक्शन है, तो जस्टिसिया एडा टोडा होम्योपैथिक मेडिसिन से ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन कोई दूसरी नहीं। ये एलोपैथिक मेडिसिन से भी ज़्यादा जो है इसका फास्ट जो है रिज़ल्ट है। और आप अगर इसको लेंगे तो आपकी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट्स या लंग्स से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होगी वो 100% क्योर होगी। अब इसको लेना कैसा है? आधे कप पानी में 10 से 15 बूंदे जस्टिसिया एडा टोडा मदर टिंचर की आप लें और दिन में सुबह, दोपहर, शाम, दिन में 3 बार लेंगे तो आपको जो भी ये प्रॉब्लम है, लंग्स में बलगम बनना, निमोनिया, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, बुखार बना रहना, सांस का पूरी तरह से ना आना, दम घुटना, इन सब प्रॉब्लम में जो है ये मेडिसिन जो है बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो दोस्तों, यह था मेरा आज का वीडियो होम्योपैथिक मेडिसिन जस्टिसिया एडा टोडा के ऊपर। अगर आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे जो भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। थैंक यू, बाय एंड टेक केयर।